पिंकी जी, पिंकी जी, आपके लिए बहुत प्यारी सी शायरी है। आप इस शायरी को बड़े ही ध्यान से सुनना। मेरे प्यार की पहचान तू ही तो है, मेरे जीने का अरमान तू ही तो है। कैसे बयां करें आलम इस दिल का, कैसे बयां करें आलम इस दिल का। मेरी आशिकी मेरी जान तू ही तो है।